मेरे पास है दुनिया की सबसे छोटी और सस्ती वॉशिंग मशीन जो आपके कपड़ों के साथ साथ आपके दुख और दर्द को भी साफ कर देगा। चलो इसको टेस्ट करते हैं, देखते हैं कि सच में काम की है या फिर पैसा बर्बाद। सबसे पहले हमको चाहिए एक बाल्टी। जल्दी से पानी भर लेते हैं। गैजेट को बाल्टी में कुछ इस तरह से फिट कर देना। यूएसबी कनेक्ट करके इसे स्टार्ट कर दो। सबसे पहले डालेंगे इसमें दाग धब्बे वाला रुमाल। इसने झाग बनाना स्टार्ट भी कर दिया है। थोड़ी देर वेट करने के बाद मैंने रुमाल बाहर निकाला और इसने उसे काफी हद तक अच्छे से क्लीन कर दिया था। बट अब बारी थी अग्नि परीक्षा की। नेक्स्ट हम डालेंगे इस शर्ट को जो कि 2 दिन से धुला नहीं है। थोड़ी देर हमें और वेट करना पड़ा और जो मैंने सोचा था बिल्कुल वही हुआ। ये उसको अच्छे से क्लीन नहीं कर पाया। देखो लाइट कपड़े या फिर छोटे मोटे कपड़ों को आसानी से वॉश कर देता है बट दूसरे कपड़ों को ढंग से वॉश नहीं कर पाता। काफी छोटा साइज है, कहीं भी कैरी कर सकते हो। अगर आप घर से कहीं बाहर रहते हो, टाइम सेव करना है, डेफिनेटली इसे ट्राई कर सकते हो।